बसंत ऋतु का ये शब्द बसंत सुकुमार शब्द है और इसी के साथ शुरू होती है आनंदमयी आभा लिए षष्ठी की आह्लादित करती मां सरस्वती का पावन पवित्र पर्व बसंत पंचमी। इस बेला में आम्रमंजलियों की नशीली गंध का मौसम, ऋतुओं का यशस्वी राजा बसंत मनों पर कोमल दस्तक देता है। मन की बगिया में केसर, चंदन और पलाश झूमने लगते हैं। खेतों में खर खर उड़ते दानों और भूसे के स्वर से धरा मुस्कुराने लगती है। एक महकता, मदमाता, मस्ती भरा मौसम कवियों की लेखनी में संचलता से आ बैठता है। यूं तो हर मौसम एक कविता होती है, और जब बसंत की बात करें तो बसंत की प्रेम कविता का और बसंत की प्रेम कविता का जो प्राकट्य होता है, पलास वन में दहके कोमल शीतल अंगारे, पलास वन में दहके कोमल शीतल अंगारे, निशा ताकती श्यामल के अंगों पर लाल सितारे, शाम सिंदूरी याद दिलाती, शाम सिंदूरी याद दिलाती शंकुंतल दुष्यंत की, मन के द्वार पर दस्तक हुई बसंत की। इस बसंत पर दस्तक दी शब्दों की भगवत दुबे की ये पंक्तियां सुरुचिपूर्ण सौंदर्य बोधक जागती है, जगाती है। हवा के बदलते ही देवदारू वृक्ष की श्यामल छाया संगम हो उठती है। अंगूरों की लताएं वसमय हो जाती है। अशोक अग्निवन पुष्पों से लद जाता है। वृक्षों और लताओं के पत्तियों के रेशे रेशे में हरितमा गाढ़ी होने लगती है। चारों तरफ नरम नरम अंकुर प्रस्फुटित होने लगते हैं। बैगनी आभा लिए कोमल कोपल मुस्कुराहट उठती है। उसका नाम है बसंत। एक अव्यक्त सुवासित गंध सुनहरा मौसम खड़ा कर देती है। कोमल केसरिया मौसम सज धज करके साथ आता है और अनचाहे मेहमानों की तरह खामोशी से चला जाता है। हम न आहट सुन पाते हैं, न उसके जाने की पदचाहत। हमारा जीवन तकनीकी उड़ान से हमारा जीवन तकनीकी उड़ान से धरातल छोड़ रहा है। हम सतह से ऊपर आ गए। मौसम के सौंदर्य की अनुभूति करने की अब हमारे में क्षमता नहीं है। जब तक भाव के रंगों से मन नहीं भीगता, बसंत मनचाहा मेहमान कैसे बन सकता है। राजा रजवाड़ों के इतिहास में बसंत राजा रजवाड़ों के इतिहास में बसंतोत्सव के आयोजन के वर्णन मिलते हैं। अर्थात वसंत के मौसम को समझने की क्षमता या तो हम में नहीं है। मन के वसंत को कैसे महसूस किया जा सकता है। ऐसी सुगंधित प्रेम कविता इंद्रधनुष का भाव लिए कि जब से तुमने नाम से पुकारा है, जब से तुमने नाम से पुकारा है, जब से तुम्हारे कोमल कर को छू बसंत हो गई, जब से तुम्हारे कोमल कर को छूकर बसंत हो गई। पतंग सा उड़ा मन मेरा देख कर तुमको, पतंग सा उड़ा मन मेरा देख कर तुमको। शब्द सुवासित हुए, ऋतु महक उठी, शब्द सुवासित हुए और ऋतु महक उठी। बसंत पंचमी का पर्व विद्या की देवी मां शारदा, मां सरस्वती को समर्पित तो है ही, आशीर्वाद लेने के लिए तो है ही, लेकिन यहां तक ही सीमित नहीं है मेरे मित्रों। अभी तो स्वयं के मन को परख लेने की, रिश्तों को नव संस्कार देने की, नव प्राण देने की, गीत की संगीत की हल्की हल्की शीत की, गीत की संगीत की हल्की हल्की शीत की, नरम नरम प्रीत की बसंत ऋतु कहती है। नरम नरम प्रीत की ये बसंत ऋतु कहती है। सौंदर्य स्तुत है, स्पर्श नहीं।
सौंदर्य स्तुत है, स्पर्श नहीं, सज धज कर श्रृंगारित होकर रहो। प्रकृति कहती है, बसंत ऋतु कहती है कि सज धज कर श्रृंगारित बन करके रहो। प्रबल आकर्षण में भी पवित्र का प्रकाश हो, प्रबल आकर्षण में भी पवित्रता का प्रकाश हो। बसंत पंचमी से यही ऋतु आरंभ होती है मित्रों। सहजता से, शांति से, सौम्यता से, प्रेम और श्रृंगार में भीगने का, एक दूसरे को जानने का, समझने का, हमारी संवेदनहीनता को जागृत करने का मौसम है। हम पर से होकर गुजर जाता है। हमारी शून्य संवेदनशीलता के चलते प्रकृति के इस अनुपम आशीर्वाद को हम अपने भीतर उतार भी नहीं सकते। जिस दिन हम बसंत ऋतु को अपने जीवन में उतार लेंगे, तभी हमारे जीवन की सार्थकता होगी। आजकल संवेदनाओं के शब्दों में प्रेम की अभिव्यक्ति का ज्वार भी नहीं होता। हम अपने मन को नहीं समझ पा रहे, तो भला मौसम को कैसे समझेंगे। जीवन को नया स्वरूप देने के लिए मन के बसंत बगीचे में प्रेम पुष्प अंकुरित होने लगे हैं, सुंदर विचारों की महक महसूस करने लगे हैं। तब समझ लेना, आपके जीवन में भी बसंत ने दस्तक दे दी है। बसंत पंचमी से शुरू इस पर्व का आपके मित्र कवि मन विशन सिंह क्रांति की यह दस्तक स्वीकार करें। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं।